आज हो रही है बैंगलोर में बारिश, तो आज हमने सोचा है कि क्यों ना हम स्माइली ट्राई करें। तो लेट्स स्टार्ट। गेम स्माइलीज में आपको कढ़ाई में तेल डालना है, उसको हीट करना है, उसके बाद स्माइलीज डालनी है सुंदर सुंदर। उसके बाद इसको फ्राई करना है थोड़ी देर, तब तक ये थोड़े गोल्डन ब्राउन ना हो जाए। लुक दिस स्माइलीज आर सो सुपर डुपर क्यूट। आई जस्ट लव टू ईट दिस। थोड़ी और स्माइलीज को फ्राई करते हुए हमने उसको प्लेट पे निकाल दिया। अरे यहाँ तो धूप निकल गई है क्योंकि ये बैंगलोर है। और फिर इसमें हम स्प्रिंकल करेंगे स्मिथ एंड जोन्स का पेरी पेरी। सो या दैट्स इट। थैंक्स फॉर वॉचिंग गाइस। बाय बाय।